हेलो गाइस, तो हम पहुंच चुके हैं अपने वर्किंग प्लेस पे। आई होप आप सभी भी होंगे। तो आज मैं आपको एलईडी बल्ब जो होता है कई बार हमारा ख़राब हो जाता है, कई बार इसमें प्रॉब्लम हो जाती है कि ऑन करते हैं और थोड़ी देर चलता है फिर बंद हो जाता है, कई बार डिम जलता है। तो इसके लिए इसमें हम इसको चेक करेंगे कि इसमें क्या प्रॉब्लम है। तो कुछ के सिस्टम इसमें सेट के खोल देंगे। पहले हमसे ऊपर से चेक करेंगे कि ठीक है या इसके ठीक करा दिए। यहाँ से देखने में तो सभी गलत ठीक नहीं किया, थोड़ा खराब है शायद। ये तो चेक कर लेते हैं इसमें। एक प्लग की मदद से इसे चेक कर लेते हैं कि ठीक है खराब है। देखिए तो हम एलईडी बल्ब को निकाल लेते हैं, निकाल ले और उसमें से छोटे करते हैं। चेक करेंगे, देखिए ठीक तो ये हमारा एलईडी बल्ब चालू हो चुका है और ये वाला चालू है। तो कर देते हैं। ये हो गया हमारा। थैंक यू दोस्तों।